Hello student, good morning. In this video I am going to teach first chapter collection of data, standard 11 statistics. In this video I am going to teach collection of data, meaning of primary data and secondary data and many other. Ready? First we'll know growth of statistical in India, right? The Indian Statistic Institute ISI was founded by well-known Indian scientist P.C. Mahalobis Mahanan Lobis in 1931 at Calcutta. He started a first post-graduation course in statistics at Calcutta, right? University in 1941, right? So Mahanan Lobis was a scientist which was started first post-graduation course in statistics, right? After that, a government has approved the National Sample Survey proposed by Mahanan Lobis in 1950, right? And first round of data collection took place in the 1950, right? And first round of data collection was took the place in 1950. Getting the first time data collection 1915 mein hua tha, right? Statistic according Indian Agriculture Statistic Research Institute IASRI is another institute which contributed lots of development in of statistic in India, right? So another IASRI, right, is the agriculture institute which contribute lots of development in statistic, right, in development of statistic. This is the history of statistic in India, how the statistic developed in India, right? Now what is statistics normally? Statistic is a science which deal with the collection, analyze and interpret of numerical data, right? स्टेटिस्टिक के प्रोसेस हैं, राइट, और साइंस हैं जहाँ पे जो डेटा हमने कलेक्ट किया है, राइट, उसको एक सही से एनालाइज करना, उसको सही व्यू में रखना, राइट, ये स्टेटिस्टिक हम कहेंगे, राइट. नाउ वी कैन गो व्हाट इज़ द प्राइमरी डेटा एंड व्हाट इज सेकेंडरी डेटा. नाउ वी कैन नो व्हाट इज़ द प्राइमरी डेटा एंड व्हाट इज सेकेंडरी डेटा, राइट. फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो मीनिंग अ डेटा ऑब्टेन बाई एनी statistical inquiry must be correct or proper, otherwise no useful and valid conclusion can be drawn. The data can be primary data or a secondary data, right? एक data जो कोई भी संस्था है, कोई भी statistical inquiry से जरिए किया जाता है, वो valid होना चाहिए और नहीं तो otherwise no useful, right? और data primary data हो सकता है या secondary data होता है. अब what is the difference between what is the primary data and what is secondary data? The data which we collected first time is called a primary data, right? The data which is collected first time is called a primary data, but it reused by another institute, another organization, then it is called secondary data, right? If is reused. Now see, what is primary data? The data originally collected by any authorized agency or investigator for first time is called a primary data, right? कोई भी ऑथराइज एजेंसी या इन्वेस्टिगेटर फर्स्ट टाइम डेटा कलेक्ट करता है पब्लिक के बीच में जा कर के, या होम टू होम या कंपनी टू कंपनी जा कर डेटा कलेक्ट करता है, तो वो फर्स्ट प्राइमरी डेटा कहलाएगा, राइट. बट वो डेटा जो कलेक्ट किया है, वो डेटा किसी और कोई और यूज़ करता है, तो वो सेकेंडरी डेटा कहलाएगा, क्योंकि वो किसने और ने किया है, वो डेटा यूज़ हो चुका है, राइट. For example, a data collection by NSSO, National Sample Survey Organization, the data of the population census of India, right? The data relating health, death rate, birth rate in India published by Office of the Registrar General of India, New Delhi, is called a primary data, right? So, NSSO, National Sample Survey Organization, ne data collect kiya hai, right? Population ginti mein. डेथ रेट, बर्थ रेट, ये डेटा जो कलेक्ट किया है, डेटा कलेक्ट किया है भाई, राइट, खुद पब्लिक के बीच में आके ये डेटा कलेक्ट हुआ है, राइट. ये डेटा प्राइमरी डेटा है, बट ये डेटा कोई और यूज़ करता है अपने यूज़ के लिए, राइट, तो ये डेटा उसको हम सेकेंडरी डेटा कहेंगे, राइट. नाउ वी कैन नो सेकेंडरी डेटा दैट व्हेन एन इन्वेस्टिगेट टर और एजेंसी यूज द डेटा ऑलरेडी कलेक्टेड बाई एनी अदर एजेंसी और इन्वेस्टिगेटर सच डेटा बिकम अ सेकेंडरी डेटा फॉर द यूज़र, राइट. अगर ऐसा डेटा हम यूज़ कर रहे हैं
जो डेटा ऑलरेडी किसी ने कलेक्ट किया है, कोई एजेंसी ने कलेक्ट किया है, वो डेटा हम यूज़ करते हैं, वो हमारे लिए क्या है, सेकेंडरी डेटा है, राइट। फॉर एग्जांपल, अ डेटा रिगार्डिंग डेथ रेट, सॉरी बर्थ रेट एंड डेथ रेट इन इंडिया पब्लिश बाय ऑफिस ऑफ रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, राइट। बहुत से डेटा इंडिया कलेक्ट करती है, उसके रजिस्टर हम डेटा ले रहे हैं, तो वो हमारे लिए सेकेंडरी डेटा है, राइट। न्यू दिल्ली एंड रिप्रोड्यूस बाई UNO, यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, इन UN स्टैटिकल एब्स्ट्रैक्ट फॉर UNO, द डेटा बिकम अ सेकेंडरी डेटा, डेटा कलेक्टेड बाई एन एजेंसी रिगार्डिंग सम इंडस्ट्रीज ऑफ गुजरात विच आर लेटर यूज बाई रिसर्च स्टूडेंट फॉर स्टैटिकल स्टैटिकल एनालाइज बिकम अ सेकेंडरी डेटा फॉर द रिसर्चर स्टूडेंट, राइट। तो सेकेंडरी डेटा मीन्स द डेटा वॉज रीयूज बाई पर्सन, राइट, विच वॉज कलेक्टेड बाई सम अनदर पर्सन, गेटिंग। नाउ वी कैन नो वॉट इज डिफरेंट बिटवीन प्राइमरी डेटा एंड सेकेंडरी डेटा। फर्स्ट डिफरेंट बिटवीन, प्राइमरी डेटा आर ऑप्टेन फॉर फर्स्ट टाइम, इट इज़ ओरिजिनल, राइट। फर्स्ट टाइम हम कलेक्ट करते हैं, इट इज़ ओरिजिनल, टोटली ओरिजिनल, कोई भी इसमें कॉपी डेटा नहीं होता है, राइट। ये लोकल लेवल में जाके डेटा कलेक्ट करते हैं, राइट। वेयर सेकेंडरी डेटा आर नॉट बी ओरिजिनल बट इज़ कलेक्टेड बाई डेटा रीज यूज, और सेकेंडरी डेटा मीन्स हम जो भी डेटा कलेक्टेड पहले से हो चुका है उसको रीयूज कर रहे हैं, तो वो सेकेंडरी डेटा ना। प्राइमरी डेटा आर कलेक्टेड फ्रॉम द यूनिट फ्रॉम अंडर इंक्वायरी, वेयर सेकेंडरी डेटा आर ऑब्टेन फ्रॉम द प्राइमरी डेटा, राइट, गेटिंग। थर्ड इज प्राइमरी डेटा आर यूजली इन रो फॉर्म, प्राइमरी डेटा हम जो कलेक्ट करते हैं वो रो फॉर्म में होता है, हैंस इट द रिक्वायर ऑफ क्लासिफिकेशन एंड डब्ल्यूएशन, वेयर सेकेंडरी डेटा आर यूजली द क्लासिफाइड एंड डब्ल्यूएशन फॉर्म। प्राइमरी डेटा जो होता है वो रो फॉर्म में होता है, हमें उसको क्लासीफाई करना होता है अच्छे से मेथड में, टेबल में उसको लाइक लिखना होता है, बट जो सेकेंडरी डेटा है ऑलरेडी वो क्लासीफाइड होता है, गेटिंग, टेबलेट फॉर्म में होता है। फोर्थ नंबर, कलेक्शन ऑफ द प्राइमरी डेटा रिक्वायर लार्ज अमाउंट ऑफ मनी, टाइम, एनर्जी, राइट। हम प्राइमरी डेटा कलेक्ट करते हैं उसमें लार्ज अमाउंट चाहिए, क्योंकि हम पर्सन को फील्ड में भेजेंगे, राइट, उसको पे करेंगे, टाइम लेगा, एनर्जी लगेगा, राइट। बट सेकेंडरी डेटा आर रिक्वायर कंप्लीटली लेस अमाउंट मनी, टाइम, एनर्जी, अगर बट सेकेंडरी डेटा हम कलेक्ट करते मतलब लेते हैं किसी से तो वो इसमें कुछ उतना नहीं होगा, राइट, ना ज़्यादा मनी इन्वेस्ट होगा, ना टाइम, ना एनर्जी, गेटिंग। फिफ्थ इज प्राइमरी डेटा आर ऑलमोस्ट रिलायबल, वेयर सेकेंडरी डेटा आर ऑब्टेन बाई सम इंडिविजुअल और इंस्टीट्यूट, राइट। प्राइमरी डेटा क्या होता है, जो डेटा हमारे लिए ज़रूरत होती है, हम वो उसके ऊपर से हम फॉर्म बनाते हैं, उस पर से हम इंक्वायरी करते हैं और वो डेटा कलेक्ट करते हैं। बट सेकेंडरी डेटा क्या होता है, सेकेंडरी डेटा हम किस हमारे लिए कुछ यूज़ है, राइट, हम कुछ करना चाहते हैं, पर हमें सेकेंडरी डेटा जो फिक्स रहेगा, राइट, सेकेंडरी डेटा हमें जो मिल रहा है वो फिक्स रहेगा, हम उसमें कुछ एडिट ज़्यादा कुछ नहीं ले सकते हैं, गेटिंग। प्राइमरी डेटा क्या होता है, हमें जो चाहिए हम उसे इंक्वायरी फॉर्म में डाल के इंक्वायरी कर सकते हैं, बट सेकेंडरी डेटा में जो प्राइमरी डेटा में है वही हमें मिला, कुछ एक्स्ट्रा हमें नहीं मिल सकता, गेटिंग। तो ये डिफरेंट बिटवीन था प्राइमरी डेटा, राइट। नेक्स्ट वीडियो में हम मेथड ऑफ कलेक्टिंग प्राइमरी डेटा को हम देखेंगे, जो नेक्स्ट वीडियो में, आज की वीडियो में बस इतना ही, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।